कमेंट है जी कि सर प्लीज स्लीप एपनिया का इलाज बता दें। स्लीप एपनिया जैसे मैंने पहले भी कहा था, बहुत सारे फैक्टर्स की वजह से हमारा जो गला है वो नैरो हो जाता है और सांस अच्छे तरीके से नहीं पहुंच पाता, तो हमारी रात को नींद ब्लॉक होती है और एपनिया में जाते हैं। अगर तो कोई चीज रिवर्सिबल है, तालू अगर टेढ़ा है ठीक करा ले, मैंडिबल छोटा है मैंडिबल एडवांसमेंट सर्जरीज हैं, जुबान बहुत मोटी है उसकी सर्जरी हो सकती है, टॉन्सिल्स बहुत बड़े बड़े हैं टॉन्सिल निकलवाए जा सकते हैं। अगर सब कुछ ठीक है और सिर्फ वजन बड़ा होने की वजह से ब्लॉकेज है, तो वजन कम करके ही आप इससे जान छुड़ा सकते हैं। वजन कम करने के लिए फिजिकल एक्टिविटीज, एक्सरसाइजेज हैं, टैबलेट्स हैं, उसके बाद इंजेक्शंस हैं, बैरिएट्रिक सर्जरीज हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिसके लिए इंटरनेट पे बहुत सा मवाद भरा हुआ है।